हेलो स्टूडेंट, आई होप आप सबकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। मैं आपके लिए बिजनेस स्टडी के नोट्स लेके आ रहा हूँ। तो इसमें से मैंने चैप्टर 1 के नोट तो प्रिपेयर कर दिए हैं और चैप्टर 1 में नेचर एंड सिग्निफिकेंट ऑफ इकोनॉमी जो लास्ट टाइम पे आपको रिवाइज करने में अच्छा रहे, ऐसे ही देखो मैंने सब इंट्रोडक्शन और ये नोट्स कलरफुल नोट्स है ताकि आपको भी पढ़ने में मज़ा आए। और ये नोट्स अवेलेबल फ्री है, सबके लिए फ्री है। यहाँ पे मेरी चैनल की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक रहेगा, वहाँ से आप डाउनलोड कीजिए और इन्जॉय कीजिए और दोस्तों को भी शेयर कीजिए, क्योंकि जितना शेयर करोगे उतना लोगों को फ़ायदा पहुँचेगा। और क्या पता कुछ लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ा और लास्ट टाइम में पढ़ के उनका बिजनेस स्टडी का पेपर निकल जाए। आई होप आप इन्जॉय करिएगा। तब तक के लिए थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक।